अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज मेरे पास है एबट कंपनी की ब्रांड रोंडेक्सी सिरप, जिसकी कंपोजिशन में डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन, कार्बिनोक्सामाइन मिलिएट, सीडोफेड्रिन और गौफेंसिन शामिल किया गया है। अगर रोंडेक्सी सिरप की बेनिफिट्स की बात की जाए तो इसका इस्तेमाल खुश्क खांसी, बलगमी खांसी, गले में खराश, गले में दर्द और सोजिश और नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। अगर रोंडेक्सी सिरप की प्राइस की बात की जाए तो ये 138 रुपीज़ में पाकिस्तानी मार्केट में अवेलेबल है, और अगर इसकी पैकिंग की बात की जाए तो ये 120 ml की पैकिंग में मार्केट में दस्तयाब है। तो व्यूअर्स, ये थी मुख्तसर सी इन्फॉर्मेशन जो रोंडेक्सी सिरप के बारे में थी। अगर मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।